आज हमारे घर में गेस्ट आए हैं, हमारे फ्रेंड हैं और काफ़ी पुराने फ्रेंड हैं और इन्होंने अपने बच्चे को भी साथ लाया हाबिल को। ये है हमारे मिस्टर तारिक और हमारे कंपनी देने के लिए बिलाल साहब भी हैं और पहली बार शायद रामनगरी आए हैं। क्यों भाई तारिक सर? बिल्कुल बिल्कुल पहली बार रामनगरी और बहुत ही अच्छा खूबसूरत गांव। थैंक यू। हम थोड़ा सा यहाँ घूम के आ जाएंगे। ओके, लेट अस विजिट द विलेज इंशाल्लाह। लेट्स आ जाए बच्चा लोग। हाबिल, क्या लग रहा है? कैसा अच्छा इलाका है कि नहीं? हाँ, अच्छा है। अच्छा है। आप अजवा, मजा आ रहा है? बहुत खूबसूरत खूबसूरत। चले तारिक साहब, हम आपको कुछ नई चीजें भी यहाँ दिखाएंगे। ओके, चलो रेडी। कम ऑन। 1 2 and go। थोड़ा सा झेलना तो यहाँ। आराम से आराम से आराम से चलिए, आराम से चलिए, आराम से। चलिए हाबिल, संभल के चलना। चलिए तारिक सर, चलिए आप। चलिए सर। हाँ, यहाँ से चलिए, यहाँ से लेफ्ट से चलिए। बिलाल साहब संभल के। तारिक साहब, युस तुम वुचान छो ना ये आर्टिफिशियल वाटरफॉल वन तो, मगर एक्चुअली कैनाल बन पत्किन ताकि यह कर सप्लाई बन वाटर, ठीक है, पाइपन मज आब बरान तो जन यप वुचान यह सोरे आर्डबल तो यप आड सोरे वन वेशो तो वेशो वेशो पुल वन या रेशनगरी पुल, यह कनेक्ट करान रेशनगरी विथ आर्डबल तो बुत वातान अहरबल। तुम क्या बसान वो ना नजारा खूबसूरत नजारा क्या बसान अत मुतलिक? खूबसूरत एक्चुअली गन अहरबल, मगर अहरबल गई क्या टाइम गो लेट पे ये वाटरफॉलस को नजर मे बस खूबसूरत तो मे वो तुम कि ये रुको असल पे गिंदान तो खूबसूरत। अगर शुपियन पे अहरबल गन तो ये वैशो कदल ये वैशो नाल तल किन अकी वाटरफॉल। हैव अ नाइस जर्नी। चलिए हाबिल भाई, चलिए बेटा चलिए। शुक्रिया रबानी साहब वुस कसा तारिक साहब यम शुपियन मशहूर बकर खानी। शुक्रिया तो बेहद शुपियन ना वन शुपियन डून तो बेहद खवम सब्जी तक क्या। शुक्रिया, थैंक यू। चलो, मोस्ट वेलकम तारिक साहब। तारिक साहब, खुदा हाफिज। आइए दोबारा, ठीक है। थैंक यू सो मच फॉर सच अ लवली कंपनी। बाय बाय बेटा, अल्लाह हाफिज। चलिए, थैंक यू, विजिट अगेन। खुदा हाफिज।